मंकी को देखे, हमारे मंकी को। एक छोटी मक्खी है ना, स्पाइडर की जाली। ओ कैसे? यहाँ पर ओ स्पाइडर किधर है? वो कहाँ है स्पाइडर? अरे ये ना स्पाइडर का जाली। स्पाइडर का जाली किधर है? अरे ये देखें भाई, छोटी सी मक्खी स्पाइडर के जाल में फंस गई है। ओ माय गॉड, इस मक्खी को कहाँ निकल देंगे? खा जाएगा स्पाइडर इसको। स्पाइडर को खा जाता है। शाम गाऊंगी मम्मा के साथ। मम्मी आपको पता है आज हम रात को स्पाइडर की शामत लगाने वाले हैं। शामत लगाने वाली हो